दोस्तों अब आइए, अहले मोहब्बत की तकसीरें एक सी हैं, अहले मोहब्बत की तकसीरें एक सी हैं, रांझे सारे एक से हीरे एक सी हैं, कभी कभी झनकार सुनाई पड़ती है, पांव पड़ी सारी जंजीरें एक सी हैं। आइए, गजल हो या गीत, उर्दू हो या हिंदी, वही जिंदगी का एक दर्द, वही बिछड़ने का गम, वही पाने की खुशी, वही मुरझाना, वही हंसना, वही खेलना, वही सब कुछ जिंदगी की सच्चाइयाँ गीत में इस तरह से पेश होती हैं कि ऐसा लगता है कि शायद जिस वक्त गीत कहता है, आपके दिल में झांकता है, आपके दिमाग की रोशनी को उसमें उतारता है। इस फन के माहिर हैं जनाब विष्णु सक्सेना, मैं उनसे गुजारिश कर रहा हूँ, तशरीफ लाए डॉक्टर विष्णु सक्सेना। गजल भी कहते हैं, गीत भी कहते हैं, और इंसानी जिंदगी के प्यासे होंठों को की प्यास को जब वो अपने गीत में पेश करते हैं तो हिंदी शायरी के माथे का झूमर उनका गीत और उनकी शायरी बन जाया करती है। जनाब विष्णु सक्सेना। आप लोगों के बीच में दूसरी बार आया हूँ, ये तीसरा मुशायरा है। मैं दूसरी बार आपके बीच में आया हूँ। आपने बहुत प्यार दिया था पिछली बार, बस उसी सहारे कुछ आपसे बात कर। निवेदन, जमीन जल रही है फिर भी चल रहा हूँ, जमीन जल रही है फिर भी चल रहा हूँ, खिजा का वक्त है अब फूल फल रहा हूँ, हर तरफ आंधियां हैं नफरतों की, मैं फिर भी, हर तरफ आंधियां हैं नफरतों की, मैं फिर भी दिया हूं प्यार का हिम्मत से जल रहा हूं। बहुत एक दो मुख तक और पढ़ूंगा, उसके बाद फिर किसी दिन एक गीत से आपको जोड़ूंगा। बनेगी बात नई सोच बदल कर दे, बनेगी बात नई सोच बदल कर देखो, झोपड़ी में रहो पर ख्वाब महल के देखो। और अब दुआएं मांगता हूं आपसे। झोपड़ी में रहो पर ख्वाब महल के देखो, खुलेगी खिड़कियां और आसमां अपना होगा, खुलेगी खिड़कियां और आसमां अपना होगा, जरा हिम्मत करो और घर से निकल कर देखो। एक मिनट तक और निवेदन करो, उसके बाद फिर लेती देगी इससे आप। अगर ऐसा आप करने लग जाएं तो फिर तो कहीं कुछ गड़बड़ी ना। मैं आप पे नाज करता हूँ, कहीं से कुछ ना कुछ आवाज तो उठी कम से कम। मैं निवेदन और सुनी, आसमां छू लो अगर तुम तो भूल मत जाना। मंच पर वसीम साहब और हमारे आदरणीय डॉक्टर कुंवर बेचैन साहब यहाँ बैठे हैं, मैं उन दोनों के आशीर्वाद मांगते हुए मुक्तक निवेदन करता हूँ।
आसमां छू लो अगर तुम तो भूल मत जाना। क्या ये ही डोला गुरूर का है झूल मत जाना। और फिर आपकी दुआएं मांगता। ये ही डोला गुरूर का है झूल मत जाना। करो भला जो किसी का तो याद मत रखना। करो भला जो किसी का तो याद मत रखना। करे तुम्हारा भला उसको भूल मत जाना। क्या कह रहे थे सर? करे तुम्हारा भला उसको भूल मत जाना। क्या कह रहे? आसमां छू लो अगर तुम तो भूल मत जाना। ये ही डोला गुरूर का है झूल मत जाना। करो भला जो किसी का तो याद मत रखना। करे तुम्हारा भला उसको भूल मत जाना। वाह क्या कहना। वो भी क्या दिन थे ख्यालों में ही खो जाते थे। वो भी क्या दिन थे ख्यालों में ही खो जाते थे। वो भी क्या दिन थे ख्यालों में ही खो जाते थे। कोई मजाक भी करता था तो रो जाते थे। कोई मजाक भी करता था तो रो जाते थे। आज तो गोलियां खा के भी जागते रहते। आज तो गोलियां खा के भी जागते रहते। पहले तो माँ की लोरियों से ही सो जाते। पहले तो माँ की लोरियों से ही सो जाते थे। एक प्यार का गीत आपके सामने पढ़ना चाहता हूँ। जब इस उम्र में, अभी जो मुझसे पहले पढ़ के गए भाई शायद जिस उम्र में उनको इश्क हो सकता है 57 साल में, तो मेरा तो हक बनता है। क्या कहने। वाह वाह वाह। उम्र पे मत जाइएगा, भावनाओं का ख्याल रखिएगा। ये तो पत्थर में भी मूरत भर देते हैं। उसमें भरते हैं रंग और निखार देते हैं। इतने भोले हैं ये लड़के ये जानते ही नहीं। इतने भोले हैं ये लड़के ये जानते ही नहीं। एक मुस्कान पे जीवन गुजार देते हैं। एक मुस्कान पे जीवन गुजार देते हैं। आपकी इजाजत हो तो एक छोटा सा गीत पढ़ दूं, उसके बाद में अपनी जगह पर तो मुझे थोड़ा सा माहौल दीजिएगा। दरअसल क्या कि हास्य का कोई कवि हो या शायर हो, उसके साथ आप कुछ भी सुलूक करिएगा सब चलता है, लेकिन गीत का या कोई गजल का कोई शायर है तो उसके साथ थोड़ा सा रहम करिएगा। मैं एक छोटा सा गीत आपकी सेवा में रखना चाहता हूँ। मैंने मैं वहीं पर खड़ा तुमको मिल जाऊंगा। मैं वहीं पर खड़ा तुमको मिल जाऊंगा। जिस जगह जाओगे तुम मुझे छोड़ कर। वाह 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 वाह। क्या कहने डॉक्टर साहब। वाह वाह वाह।
चलिए मैं आपका इंतजार कर रहा था। अनवर साहब जब जब संचालन उनके संचालन में पढ़ता हूँ भरपूर न्याय करते हैं मेरे साथ, और आज भी किया है, मैं उनका बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ। मैं वहीं पर खड़ा तुमको मिल जाऊंगा, जिस जगह जाओगे तुम मुझे छोड़कर। क्या कहने, वाह वाह। अश्क पी लूंगा गम उठा लूंगा मैं, अश्क पी लूंगा मैं गम उठा लूंगा मैं, सारी यादों को सो जाऊंगा उड़ कर। वाह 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 वाह। मैं वहीं पर खड़ा, अब बन सके, जब भी बारिश की बूंदें भिगोए तुम्हें, जब भी बारिश की बूंदें भिगोए तुम्हें, सोच लेना कि मैं रो रहा हूं कहीं। बहुत अच्छे भाई, वाह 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 वाह। बस इसी तरह से साथ रहे। जब भी बारिश की बूंदें भिगोए तुम्हें, सोच लेना कि मैं रो रहा हूं कहीं। जब भी हो जाओ बेचैन ये मानना, खोल कर आँख में सो रहा हूं कहीं। वाह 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 वाह। और अब दाद चाहिए आपकी अगली पंक्ति में। खोल कर आँख में सो रहा हूं कहीं, टूट कर कोई कैसे बिखरता यहाँ, टूट कर कोई कैसे बिखरता यहाँ, देख लेना कोई आईना तोड़ कर। वहीं पर खड़ा बहुत तुमको मिल जाऊंगा। भाई सुमन दुबे आप जल्दी निकल जाइएगा, क्योंकि सारी निगाहें उधर ही है, मेरी तरफ कोई नहीं देख रहा, और ये गलत बात है। नहीं जाना से, जाने से मतलब नहीं, वो यहाँ से चलेगी तो ऐसा लगता है कि ये सब खाली खाली हो गया। मैं वहीं पर खड़ा तुमको मिल जाऊंगा, जिस जगह जाओगे तुम मुझे छोड़कर। और अगला बन से, जब तुम यहां से जाओगे तो जमाने के बहुत सारे पत्थरों का सामना करना पड़ेगा, मैंने उन पत्थरों का पर्सोनिफिकेशन किया है, निवेदन करता हूं, निवेदन करता हूं। तो हम तो काम कर लेते हैं। रास्ते में कोई तुमको पत्थर मिले, पूछना कैसे जिंदा रहे आज तक। हाय रास्ते में कोई तुमको पत्थर मिले, पूछना कैसे जिंदा रहे आज तक। वो कहेगा जमाने ने दी ठोकरे, वो कहेगा जमाने ने दी ठोकरे, जाने कितने ही ताने सहे आज तक। अब्बा वो कहेगा जमाने ने दी ठोकरे, जाने कितने ही ताने सहे आज तक। और भूल पाता नहीं उम्र भर दर्द जब। अब सुनिएगा, भूल पाता नहीं उम्र भर दर्द जब, कोई जाता है अपनों से मुंह मोड़ कर। भूल पाता नहीं उम्र भर दर्द जब, कोई जाता है अपनों से मुंह मोड़ कर। मैं वहीं पर खड़ा। और गीत के अंतिम पंक्तियां जिनके लिए पूरा गीत लिखा,
कुछ प्रतीकों से बात करने की कोशिश करता हूं, कहीं कुछ ठीक ठीक हो गया हो तो मुझे बताइए। मैं तो जब जब नदी के किनारे गया, मेरा लहरों ने तंतर बतर कर दिया। वाह वाह। मैं तो जब जब नदी के किनारे गया, मेरा लहरों ने तंतर बतर कर दिया। पार हो जाऊंगा पूरी उम्मीद थी, उठती भंवरों ने पर मन में डर भर दिया। और रेत पर बैठ कर जो बनाया था घर, रेत पर बैठ कर जो बनाया था घर, आ गया हूँ उसे आज फिर तोड़ कर। मैं वहीं पर खड़ा। बहुत अच्छे भाई।